सो फ्रेंड्स, ये है कीटेक टेक्नोलॉजी का कीबोर्ड। जैसा कि यहाँ मेंशन है, USB इंटरफेस, प्लग एंड प्ले, 104 कीज, ड्यूरेबल बॉडी, क्लिकी टच। जहाँ फ्रेंड्स अगर इस पर क्लिक करते हैं तो आपको फील होगा ये कि क्लिक हो रहा है। काफ़ी बड़ी कीज़ है और काफ़ी ऊपर कीज़ दी गई हैं इसमें, तो ये फील टच होता है। 1 ईयर की वारंटी है, लेकिन इसके साथ मेरे को कोई वारंटी कार्ड नहीं आई है। ये मेड इन चाइना प्रोडक्ट है, बट मार्केटेड बाय कीटेक प्राइवेट लिमिटेड, राजा हाउस, नेहरू प्लेस, न्यू दिल्ली। हाय गाइस, वेलकम टू माय चैनल। बेसिकली मैंने एक कीबोर्ड मंगाया था फ्लिपकार्ट से, जो कि आज डिलीवर हुआ है। 21 तारीख को मैंने मंगाया था और ऑर्डर किया था, और आज डिलीवर हुआ है इसका 26 को। एंड ये जो मॉडल जो नंबर है, जैसा कि आप देख सकते हैं, कीटेक KB011 कीबोर्ड है। सो इसका हम अभी रिव्यू करेंगे और इसको अनबॉक्सिंग करते हैं पहले। सो ये कुछ इस तरह आया है। काफ़ी डिसेंट पैकेजिंग है, काफ़ी अच्छी पैकेजिंग में आया है। सो इसे हम यहाँ से टीयर करते हैं। काफ़ी प्यारा सा कीबोर्ड लग रहा है और काफ़ी अच्छा लग रहा है। इसे अब हम खोल के देखते हैं। कीबोर्ड की जो बिल्ड क्वालिटी है काफ़ी अच्छी है, वायर हमें अच्छा मिल जाता है, और जैसा कि आप देख सकते हैं काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। और ये भी काफ़ी अच्छी है। ये एक स्टूडेंट पर्पज़ के लिए काफ़ी मददगार साबित हो सकती है। स्टूडेंट के लिए काफ़ी अच्छी कीबोर्ड है। ये काफ़ी सस्ता पड़ जाएगा आपको। फ्लिपकार्ट पे मैंने स्पेशल ऑफ़र में लिया था 269 रुपीज़, ओनली 269 रुपीज़ में मैंने इसे ऑर्डर किया था 21 तारीख को, और ये 26 को आ गई। वायर काफ़ी बड़ी दी गई है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। USB की क्वालिटी भी अच्छी है। सो बेसिकली फ्रेंड्स, ये कीबोर्ड काफ़ी अच्छी है स्टूडेंट के लिए, जो घर पे डोमेस्टिक पर्पज़ के लिए यूज़ करना चाहते हैं उनके लिए बिल्कुल सही कीबोर्ड है।
और काफ़ी सस्ती पड़ जाएगी आपको। कीटेक का इसका मॉडल नंबर आप देख सकते हैं, कीटेक वायर्ड कीबोर्ड मॉडल KB011 एंड ये मेड इन चाइना की प्रोडक्ट है। इसके जो कीज़ हैं काफ़ी उठे उठे से हैं और थोड़े थोड़े हिल भी रहे हैं, सो कोई बात नहीं, इसकी एक खूबी भी कह सकते हैं इसको। फ्रेंड्स, एक और बात मैं बता दूं कि ये काफ़ी होल आप देख रहे होंगे, यहाँ काफ़ी सारे होल इसमें हैं, जो कि अगर पानी चला गया तो इसमें ये ठहरेगा नहीं, ये होल के द्वारा नीचे से निकल जाएगा। तो अगर इसमें पानी गिर जाता है तो आपको कोई टेंशन की कोई बात नहीं है, ये वाटर प्रोटेक्ट रहेगा।